चलो टप्पू नहीं आया। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग। सिट डाउन सिट डाउन। थैंक यू मैम। मैम। आज सुकून से पढ़ाऊंगी, गधा नहीं आया है। ये आ गया। आओ आओ पधारो जनाब। मैम इतनी भी इज्जत मत दो, इससे ज्यादा दो। हो गया शुरू। मैम आज प्रेजेंटेशन दिखानी थी ना? हाँ हाँ प्रेजेंटेशन सबने की है। अमीर बाप की बिगड़ी औलाद, पहले तू दिखा। चल। मैं नहीं लाया। तुझे कुछ आता जाता भी है या खाली तुझे फीस बर्बाद करनी ही आती है? तुम्हें अगर ABCD भी आती होगी ना तो भी बहुत बड़ी बात होगी। आती है मैम। सुना। A फॉर एप्पल, B फॉर बॉल, G फॉर गिन्नी। गिन्नी? क्या? बाकी का कहा गया? फिर हर चीज उसी से शुरुआत होती है और खत्म भी उससे होता है। बेवकूफ नालायक, कुछ पढ़ लिख लेगा ना तो आगे चलकर बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमेगा। तो आप क्यों रिक्शा में घूमती हो? आज मैं ही मुर्गा बन जाती हूँ।